वो एट एवन साउंड बार दोस्तों, यहाँ से ये बार आप बिल्कुल फ्री में जीत सकते हो अमेजोन से। तो दोस्तों कैसे जीतेंगे, कहाँ से जीतेंगे, किस ट्रिक को यूज़ करके, सबसे बड़ी बात है दोस्तों ट्रिक को यूज़ करके। दोस्तों यहाँ से मैं साउंड बार कैसे जीतेंगे उसके बारे में डिटेल में वीडियो बनाऊंगा और उसी के साथ लाइव प्रूफ में आपके सामने जीत के बताऊंगा और उस ट्रिक को यूज़ करके आप भी जीत सकते हो बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों कैसे, कहाँ सर, किस तरीके से, कि वो क्या ट्रिक है, उस ट्रिक को आप फॉलो करेंगे। दोस्तों उसके पहले मैं आपको प्रूफ बताता हूँ कि यहाँ पे ये दो स्मार्ट टीवी है दोस्तों, वन प्लस स्मार्ट टीवी और वन प्लस टीवी, वो दोनों में जीता हूँ और वहाँ पे मैं उस पर क्लिक करके मैं आपको लाइव प्रूफ में बताता हूँ दोस्तों कि वो मैं जीता हूँ। तो यहाँ से आप देख सकते हो, कॉन्ग्रेचुलेसन, यू आर एलिजिबल विन टू वन प्लस स्मार्ट टीवी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं उसको बंद करता हूँ और पहली वाली को ओपन करता हूँ। तो दोस्तों पहली वाली को ओपन करने के बाद भी आप देख सकते हो, वेल डन, यू आर एलिजिबल टू विन टू वन प्लस टीवी। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं जो ट्रिक यूज़ करता हूँ, तो यहाँ से मैं ये भी जीता हूँ और ये भी जीता हूँ। और दोस्तों अब इसकी बारी है। तो दोस्तों इस में हम कैसे जीतेंगे वो मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं पहले ही बोल देता हूँ, पहले भी मैंने बनाई है ऐसे 2-3 वीडियो और वहाँ पे मैंने ट्रिक बताया है, लेकिन आप सभी को पता होगा कि वहाँ पे वीडियो को स्किप करके देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगी, बात बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। अगर आप वीडियो को शुरू से एंड तक देखते हो, वीडियो को लाइक करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो, तो दोस्तों यहाँ पर हम अपने यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो पर छोटा सा गिव करते हैं टॉप 10 बंदों को। यहाँ पे मैं 50 रुपये का पेटीएम कैश देने वाला हूँ और पेटीएम कैश कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने पेटीएम नंबर एंड व्हाट्सएप नंबर के साथ आप कमेंट करोगे तो आप एलिजिबल हो जाओगे, आप जीत पाओगे पेटीएम कैश। तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारे वीडियो की तरफ। सबसे पहली बात कि अगर आपके पास टाइम है तभी अभी वीडियो देखे, वरना आप वीडियो को छोड़ सकते हो, फिर कभी देख लेना, क्योंकि ये वीडियो में आपको टाइम चाहिए। वीडियो में जो मैं आपको बता रहा हूँ वही आपको फॉलो करना होगा और छोटी छोटी बातों होगी जो कि इम्पोर्टेंट है, उनको आपको समझना होगा। उसके बाद आप यहाँ से विन कर पाओगे। आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पर हम जीतेंगे तो सिंपली यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस पर जीतने के लिए सिंपली आपको क्या करना होगा दोस्तों, अमेज़न की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। अमेज़न की एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर हम ओपन करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं इस एप्लीकेशन को बंद कर लेता हूँ। बंद करने के बाद मैं इस एप्लीकेशन को फिर से ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो हेलो राजू और यहाँ पे मेरा अकाउंट है। उस अकाउंट को आपको, कोई भी अकाउंट को आपको क्रिएट कर लेना है। क्रिएट करने के बाद आप देख सकते हो फन जोन पर आपको क्लिक करना है। फन जोन पर क्लिक करोगे दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे एवरीडे फन जोन, विन प्राइज एवरीडे, यानी कि आप फन जोन में डेली आप प्राइज़ कमा सकते हो, प्राइज़ जीत सकते हो। यहाँ से मैं जीता हूँ, यहाँ से ये जीता हूँ, ये जीता हूँ, तो आप भी जीत सकते हो। दोस्तों फन जोन में आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो साउंड बार पर हम क्लिक करेंगे। साउंड बार पर हम क्लिक करने के बाद एक पेज ओपन होता है। पेज ओपन होने के बाद सबसे पहले दोस्तों अगर आपको जीतना है तो उसकी पूरी डिटेल, सही इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। अगर नहीं है तो आप नहीं जीत पाओगे। कैसे जीतेंगे उसके बारे में हम बोलते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो, आपको डाउनलोड करेंगे, 6 क्वेश्चन होंगे, उसको आपको सही आंसर देना होगा। 6 के 6 क्वेश्चन के सही आंसर दोगे तभी आप जीत पाओगे, वरना आप नहीं जीतोगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि सिंपली ऐप ऑनली, यानी कि अगर जिन बंदे के पास एप्लीकेशन है वही ये खेल सकता है, वही ये जीत पाएगा और सही से आंसर देने के बाद ही आप जीतोगे। तो दोस्तों मेरे पास एक ट्रिक है जो कि सही आंसर आपको देने में मदद करेगी और दोस्तों उस ट्रिक का यूज़ करके आप 100% विन कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर देखो, मैंने ये और ये दोनों वही ट्रिक को यूज़ करके किए थे और जिन बंदे मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी को पता है कि मैंने कौन सी ट्रिक फॉलो की थी। आप भी वो ट्रिक फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से जुड़ सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। तो यहाँ पर हम जीतेंगे। तो आएंगे कैसे दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, उस पर क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, पहले तो उसको ओपन हो जाने देते हैं। जैसे ये ओपन हो जाता है तब तक हम वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे, दोस्तों पेज आ चुका है। यहाँ पर हम स्टार्ट पर क्लिक करते हैं। स्टार्ट पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हमको लिखा गया था कि 8 बजे से 12 बजे के टाइम में ही हम खेलेंगे, वरना हम जो जीतेंगे लेकिन एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। हम एलिजिबल भी होंगे लेकिन हमको जो प्राइस है वो नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर टाइमर है। 8 बजे से 12 बजे तक ही क्विज ओपन रहता है, बाकी आप खेल सकते हो लेकिन आप जीत नहीं सकते, ऐसा क्लियरली बोला है टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर। तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है। दोस्तों यहाँ पर हम आएंगे, अभी 11:46 हुआ है, यानी कि
12 बजने में अभी 14 मिनट बाकी है, तो यहाँ पर हम खेल सकते हैं। यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया है, उस क्वेश्चन को हम यहाँ पर कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पर गूगल क्रोम में जाएंगे, उसको सर्च कर लेंगे और यहाँ पर हम स्टार्ट पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ये सर्च हो जाता है, आप देख सकते हो पहली वाली वेबसाइट पर हम चले जाएंगे। पहली वाली वेबसाइट पर हम चले जाने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे कि आप देख सकते हो दोस्तों बॉट एंड ट्रू, बॉट लिखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर बॉट है, तो ये रहा बॉट। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और देखेंगे सही आंसर है या गलत। यहाँ पे सही आंसर है दोस्तों, और वहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि दूसरा है ट्रू है और तीसरा में 14 है। यहाँ पर हम ट्रू पर क्लिक करेंगे और दोस्तों दूसरे में हम 14 पर क्लिक करेंगे। 14 पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर नीचे जाएंगे और 0.96 एंड IP68, 0.96 एंड IP68, यहाँ पर हम IP68 पर हम क्लिक करेंगे, IP68 पर, और आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हम जीत चुके हैं। यहाँ पर हम जीतेंगे तो आप देख सकते हो दोस्तों कि हमारे पास एक पेज लोड होके आ चुका है। कॉन्ग्रेचुलेसन्स, यू आर विन एलिजिबल टू विन अबाउट एट साउंड बार। तो जैसे ये कब हम जीतेंगे, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि उसकी पूरी डिटेल ले गई है। यू आर एलिजिबल विन अबाउट साउंड बार, कॉन्ग्रेचुलेसन, विनर्स विल बी अनाउंस्ड बाय 15 जुलाई 2020, यानी कि 15 जुलाई को ये अनाउंस करेगा। और अगर आप यहाँ पे जीतते हो तो आपको बिल्कुल फ्री में ये साउंड बार मिल जाएगा। अगर कोई भी बंदा जीतता है तो उनको भी यहाँ पे बिल्कुल फ्री में ये साउंड बार मिल जाएगा। तो दोस्तों जिस टिप्स मैंने आपको बताई वही टिप्स आप यूज़ कर सकते हो। मैं जीत सकता हूँ, आप जीत सकते हो, या फिर हम में से कोई भी बंदा जीत सकता है। तो दोस्तों बिल्कुल फ्री में मिला है। अमेज़न को डाउनलोड करेंगे, अकाउंट क्रिएट करेंगे, फंड बनाएंगे, डिटेल में मैंने सब कुछ बताया है, वही डिटेल आप फॉलो करेंगे तो आप जीत सकते हैं। और दोस्तों पेटीएम कैश कॉन्टेस्ट का भी आपको ख्याल रखना है। अगर आप यहाँ से जीतो ना जीतो, लेकिन मेरे पेटीएम कैश कॉन्टेस्ट में तो आप जरूर जीतेंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक देखना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने पेटीएम नंबर एंड व्हाट्सएप नंबर के साथ कमेंट करना, आप भी जीत पाओगे। यहाँ पे आपको एक नहीं दो फ़ायदे होने वाले हैं। मेरी सभी वीडियोस में आप ज़्यादातर आप देख सकते हो कि टॉप 5 बंदों को मैं 50 रुपये का पेटीएम कैश दे ही देता हूँ, यानी कि 250 रुपया 300 रुपया मैं एक वीडियो पर लगाता हूँ दोस्तों। अगर दोस्तों आप मानो, अगर मैं प्रमोट करवाता हूँ तो यहाँ पे जो आपका सपोर्ट मिल रहा है कहीं उससे ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, लेकिन वो मैं नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जिन बंदों को मेरी ज़रूरत है और उन बंदों को मेरी ज़रूरत है और उनकी ज़रूरत मुझे है, वही लोग मुझे चाहिए। मुझे अगर लोग नहीं चाहिए। जो बंदा मेरे चैनल पर आता है, मुझे सपोर्ट करता है, मुझे लाइक करता है, मेरे वीडियो को सपोर्ट करता है, उनको दिल से थैंक यू। और नई वीडियो को टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके लिए लेते आता रहूँगा। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।